तो दोस्तों ये जिन यहाँ पर सोने का मटका लेकर आता है तो गब्बर भाई उस मटके को पकड़ने लगता है तो जिन अपनी जादुई शक्ति से गायब हो जाता है तो गब्बर भाई जमीन पर बड़ी जोर से गिर पड़ते हैं और पीछे मुड़कर देखते हैं तो बहुत से लोग हाथों में थौर का हथौड़ा लिए खड़े होते हैं और सब लोग गब्बर भाई को बड़ी जोर से पीटने लगते हैं और सब लोग पकड़कर एक खेत में फेंक देते हैं। और ये लड़का स्कूल न जाने के लिए पेड़ में रस्सी बांधकर ऊपर बैठ जाता है तो इसका पापा रस्सी को काट कर इसको नीचे गिरा लेता है। और यह चमनवा स्कूल न जाने के लिए यहाँ पर शादी कर रहा होता है तो इसका पापा बाहुबली की तरह गेट उखाड़ कर फेंकता है और शेर की तरह दहाड़ता है। यह देखकर चमनवा अपनी बीवी की साड़ी में छुप जाता है तो चमनवा का पापा चमनवा को उठाकर फेंकता है तो वह अपने दोस्त अमरनाथ से लड़ जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करें।